A very good morning to all student. Once again we are coming to introduce a new topic of class 12 business studies. You know very well in the last few videos we discussed the element of marketing mix. You know very well the whole marketing mix classify into the four elements, into the four category, that is a product mix, price mix, place mix and promotion mix. So you know very well in the last video we discussed the first element of marketing mix, that is a product mix. In the product mix we discussed the important components of product mix like a branding, packaging and labeling. And after discussion the topic of branding, labeling and packaging, now we will move to the second element of marketing mix, that is a price mix. In the last video we discussed what is pricing. You know very well, pricing is a process of determining the price of a product. Price of a product refers to the amount of money that the consumer has to pay to obtain a product from the market. Yani pricing ek aisa process hai jiske through hum kisi product ki price ko decide karte hain, aur jo product ke price hoti hai wo ek aise amount ko denote karta hai jise customer ko us product ko khareedne ke liye, us product ko paane ke liye पे करना पड़ता है. एंड द प्राइसिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट फॉर द रेगुलेटर ऑफ डिमांड. ये भी हमने समझा था लास्ट वीडियो में कि क्यों प्राइस जो है वो रेगुलेटर ऑफ डिमांड होता है. बिकॉज ऑफ एज पर द लॉ ऑफ डिमांड, यू नो वेरी वेल देयर इज अ इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस एंड डिमांड. इफ द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज इंक्रीज, सो डिमांड ऑफ द पर्टिकुलर प्रोडक्ट विल डिक्लाइन. एंड वेन द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज डिक्रीज, then in such case the demand of the particular product will be increased. So the pricing is a very important part for any firm to determine the demand of a particular product. And when we are talking about the perfect competition, so perfect competition, and under the perfect competition most firm compete with each other on the basis of price factor. Yani ki agar hum परफेक्ट कंपटीशन की बात करें जहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ बायर एंड सेलर होते हैं, तो वहाँ पर प्राइस एक ऐसा फैक्टर है जिससे एक दूसरे को बीट किया जा सकता है. क्योंकि जहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ बायर एंड सेलर हैं तो वहाँ इस बात की कंपटीशन होती है किसी प्रोडक्ट को परचेज या सेल करने से पहले कि उस प्रोडक्ट का प्राइस क्या होगा. क्योंकि प्राइस ही जनरली उस प्रोडक्ट की डिमांड एंड सप्लाई को डिटरमाइन करता है और परचेजिंग पावर को, कस्टमर के परचेजिंग पावर को इंक्रीज और डिक्रीज करता है. So after the discussing the price term related to the pricing under the price mix, as well as we also discussed in the last video, that is the important component of the price mix. When we are talking about the price mix, so you can see that there are basically few component of the price mix, that is a price range, profit margin, discount to be offered, credit terms and price strategies and policies. As well as in the next last video we discuss the first factor of affecting the price determination. When we are talking about the factors affecting the price determination, yani jab hum kisi particular product ki price ko decide karte hain, to kaun sa aisa factor hai jo product ko ki price ko affect karta hai, jisme sabse pehla point tha the product cost, which also discussed in the last video. So now we will move to the second factor affecting the price determination, that is the utility and demand. You know very well what is utility. Utility means the satisfaction, power of satisfaction, and the demand is also create the price of the product. So the second element which influence the price of the demand, that is a utility and demand. So let's we discuss the today's topic. It is necessary to anticipate the utility and demand of a product while fixing the price. If a product is offering high utility, one can easily charge high price from the customer. यानी कि अगर किसी product की utility सबसे ज़्यादा होती है, यानी उसका satisfaction power ज़्यादा होता है, so situation में we can find that कि उस product के लिए customer high price देने को भी तैयार होता है. यानी कि अगर किसी product की utility high है तो customer से हम उसकी high price recover कर सकते हैं. वेयर इफ यूटिलिटी इज लो, अगर किसी प्रोडक्ट की यूटिलिटी लो है तो वन कैन नॉट बी चार्ज हाई प्राइस फॉर सच प्रोडक्ट, यानी उसके लिए कस्टमर हाई प्राइस देने के लिए प्रिपेयर या एग्री नहीं होता है. सो द यूटिलिटी के कॉन्सेप्ट में देखें द पावर ऑफ सेटिस्फेक्शन, सो वी कैन से डेट इफ एनी प्रोडक्ट हैव अ हायर यूटिलिटी, सो
we can charge a high price from the customer. But when the utility of the product is low, so the customer cannot be pay higher price for a such product. On the other hand, if the demand is elastic, price should be set at a lower. And if the demand is less elastic or inelastic, price cannot be set at a higher level. ये भी याद रखिएगा, अगर किसी product की price जो है, demand जो है वो elastic है, ये आपने elasticity of demand में पढ़ा होगा, elasticity of demand में पढ़ा होगा कि demand अगर elastic होती है तो उसका price सबसे lower level में होता है. यानी जब किसी product के price के घटने बढ़ने से ही उसके demand पे ज़्यादा effect पड़ता है तो उसे हमें elastic demand कहते हैं. यानी price में थोड़ा बहुत change हुआ तो demand भी बहुत ज़्यादा change हो जाती है. सो सिचुएशन में हमें प्राइस को कम रखना पड़ता है. लेकिन अगर डिमांड लेस इलास्टिक है, इन इलास्टिक है, यानी प्राइस के चेंज होने से डिमांड पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, तो सिचुएशन में हम प्राइस ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं. यानी अगर किसी प्रोडक्ट के प्राइस के चेंज होने से उसकी डिमांड पे ज़्यादा चेंज होता है तो उस प्रोडक्ट के लिए हम ज़्यादा प्राइस चार्ज नहीं कर सकते या उस प्रोडक्ट के प्राइस में ज़्यादा चेंजेस नहीं कर सकते. ऑन द अदर हैंड, इफ डिमांड ऑफ अ पर्टिकुलर लेस इलास्टिक और इनइलास्टिक, यानी प्राइस इंसेंटिव होता है, प्रोडक्ट सेंसिटिव नहीं होता. प्राइस सेंसिटिव होता है तो प्राइस को लोअर लेवल पर रखना पड़ता है, और प्राइस इंसेंटिव होता है, इनसेंसिटिव होता है, यानी प्राइस को लेकर वो ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता, तो उसके लिए हम प्राइस को ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं. द थर्ड फैक्टर विच इन्फ्लुएंस द डिटर्मिनेशन ऑफ द प्राइस, दैट इज द एक्सटेंट ऑफ कॉम्पिटिशन इन द मार्केट. ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, बिकॉज ऑफ यू नो वेरी वेल द प्राइस ऑफ अ प्रोडक्ट कैन बी सेट अप टू द हायर लिमिट इफ द एक्सटेंट ऑफ कॉम्पिटिशन इज लो इन द मार्केट. अगर मार्केट में कॉम्पिटिशन लो है, यानी आपके आप जो प्रोडक्ट डील करते हो उस प्रोडक्ट का जनरली कोई सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है, या दूसरी कंपनी उस तरह का प्रोडक्ट लॉन्च नहीं करती है, तब तक आप मार्केट में उसके लिए हाई प्राइस चार्ज कर सकते हो. बट their reaction, but अगर उस competition high level का है, यानी market में competition is high in the market, so in this situation you cannot set up to the higher limit. आप price को ज़्यादा ज़्यादा recover नहीं करा सकते. competitor price, that is known as competitor price, का मतलब ये होता है कि वो price जो कि ज़्यादा competitors use कर रहे हैं. आप presently देखो in the sanitizer business में, presently इन द पीरियड ऑफ COVID-19, सो आप देख रहे हो सैनिटाइजर का इनिशियल प्राइस काफ़ी महंगा होता था, बट यू नो वेरी वेल अब तो बहुत सारी कंपनी सैनिटाइजर प्रोडक्ट करने प्रोड्यूस करने लगी, तो कॉम्पिटिशन लेवल ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ द सैनिटाइजर विल बी इंक्रीज. सो इन दिस सिचुएशन आप देखोगे चाहे वो ब्रांडेड कंपनी हो चाहे अनब्रांडेड कंपनी हो, उन सबके सैनिटाइजर का जो प्राइस है वो लगभग इक्वलेंट लेवल पे आ गया है विद देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी ऑफ द प्रोडक्ट. सो द प्रोडक्ट quality and feature must be considered before the fixing the price. किसी product की price को decide करते समय उसकी quality, उसके product और feature को consider करना बहुत ज़रूरी है, और competition level को भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है. Because अगर हम competition को नहीं देखते हैं और price को high या low कर देते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें उसके लिए demand पे adverse effect देखने को मिलता है. The fourth element which influences the price of the product, that is the government and legal regulation. ये जनरली बनाया गया है गवर्नमेंट की तरफ से टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक. द गवर्नमेंट हैज़ ऑल द राइट टू कंट्रोल द प्राइस ऑफ वेरियस प्रोडक्ट एंड सर्विसेज बाय इंक्लूडिंग द प्रोडक्ट इन कैटेगरी ऑफ एसेंशियल कॉमोडिटीज़. ये याद रखिएगा कि प्रोडक्ट ने गवर्नमेंट ने अपने लीगल रेगुलेशंस में उनके पास ये राइट होता है कि वो प्रोडक्ट के प्राइस को कंट्रोल कर सकते हैं जो प्रोडक्ट एसेंशियल कॉमोडिटीज़ में आता था. यू नो वेरी वेल जब COVID-19 की स्टार्टिंग हुई थी तो गवर्नमेंट ने मास्क एंड सैनिटाइजर को एसेंशियल कॉमोडिटीज़ की कैटेगरी में डाल दिया था. सो सिचुएशन में आपने ये देखा था कि जो सैनिटाइजर और मास्क की जो इनिशियल प्राइस थी वो थोड़ी महंगी थी, लेकिन जैसे ही गवर्नमेंट ने उसको एसेंशियल कॉमोडिटीज़ में डाल दिया, अनिवार्य जिसे कह सकते हैं प्रोडक्ट में डाल दिया, तो उसकी प्राइस काफ़ी रूप से कंट्रोल देखने को मिली. पहले लोग मनमाने तरीके से मास्क और सैनिटाइजर के प्राइस कवर अप कराते थे, बट टुडे यू कैन सी दैट द मोस्ट ऑफ द कंपनी सेल देयर मास्क एंड सैनिटाइजर एट द ऑप्टिमम प्राइस. यानी जनरली सारी कंपनीज का लगभग सेम होगा वो प्राइस क्वालिटी एंड क्वांटिटी के बेसिस पे.
बट अभी रिसेंटली ये न्यूज़ मिल रही है कि शायद मास्क एंड सैनिटाइजर को एसेंशियल कॉमोडिटी से हटा दिया गया है, तो उसका इफेक्ट भी इन फ्यूचर में आपको देखने को मिलेगा। बट प्रेजेंटली यू कैन सी दैट एंड अंडरस्टैंड दिस टॉपिक कि गवर्नमेंट भी क्या कर सकती है, किसी भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के प्राइस को कंट्रोल कर सकती है, स्पेशली फॉर द एसेंशियल कॉमोडिटीज़, क्योंकि नो वेरी वेल कुछ एसेंशियल कॉमोडिटीज़ होती हैं जिसको लोग कंज्यूम करते हैं, जो आपके फूड शेल्टर एंड क्लॉथ में आते हैं। सो इन तरह की चीज़ों में अगर हम बात करें तो उनके प्रोडक्ट की प्राइस एक लिमिट होनी चाहिए, उसका प्रोडक्ट का प्राइस गवर्नमेंट डिसाइड कर देती है, ताकि कंपनी एसेंशियल कॉमोडिटीज़ के प्राइस हाई ना करे और आम पब्लिक भी, यानी आम इंसान भी उस प्रोडक्ट को ईजिली कंज्यूम कर सके। फॉर एग्जाम्पल ड्रग्स, सम फूड आइटम्स, LPG, इसके प्राइस कंट्रोल होते हैं। LPG भी तो आप देखते ही होंगे कि गवर्नमेंट इसको डिस्ट्रीब्यूट करता है, उसके प्राइस को कंट्रोल करता है, उस पर कुछ सब्सिडी भी देता है। विद गवर्नमेंट इंटरवेंशन देयर कैन बी चेक ऑन द एक्टिविटी ऑफ मोनोपोलिस्टिक एज दे कैन नॉट बी चार्ज अनफेयरली हाई प्राइस फॉर एसेंशियल कॉमोडिटीज। यानी जनरली मोनोपोलिस्टिक एक्टिविटी में अगर आप देखें तो कोई भी बिजनेसमैन एसेंशियल कॉमोडिटीज के लिए हाई प्राइस चार्ज नहीं कर सकता, फेयरली चार्ज कर सकता है, अनफेयरली। अनफेयरली का मतलब ये है कि मनमाने तरीके से हाई प्राइस चार्ज नहीं कर सकता। अगर कोई कॉमोडिटी है जिसका वास्तव रूप से रियलिटी में उसकी प्राइस महंगी आ रही है, प्रोडक्ट महंगा है, तो वो रिकवर करा सकता है, बट गवर्नमेंट उसके लिए सब्सिडी और उसके लिए कंट्रोल इस्टेब्लिश करता है। सो जब भी कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड करती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल ही विल टेक द फॉलो द रूल्स ऑफ रेगुलेशन गिवन बाई द गवर्नमेंट, स्पेशली फॉर द एसेंशियल कॉमोडिटीज। द नंबर फिफ्थ फैक्टर विच इन्फ्लुएंस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट, दैट इज अ प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव। यू नो वेरी वेल, मैंने आपको बताया था कि दे आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव। तो कंपनी जनरली अपने प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव के बेसिस पे भी क्या करती है, प्राइस को डिसाइड करती है। इफ द ऑब्जेक्टिव ऑफ द फर्म इज मैक्सिमाइज सेल, मतलब अगर कंपनी चाहती है कि उसके प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो मैक्सिमम रहे, ठीक है, तो प्राइस विल बी सेट एट लोअर लेवल, उसका प्राइस लोअर लेवल पे रहेगा। इफ द फर्म्स ऑब्जेक्टिव इज प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, अगर कंपनी चाहती है कि उसके प्रोडक्ट का प्राइस सेल मैक्सिमाइज ना हो बल्कि उससे ज़्यादा ज़्यादा प्रॉफिट रिकवर हो, सो सिचुएशन प्राइस विल बी सेट एट अ हायर लेवल। यानी प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव में यू कैन सी डैट अगर कंपनी ये चाहती है कि उसकी सेल्स मैक्सिमाइज हो तो प्राइस लो रखती है, और अगर फर्म वॉन्ट्स टू ऑब्टेन अ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन तो प्रॉफिट द प्राइस विल बी सेट एट अ हाई लेवल। अपार्ट फ्रॉम दिस द फर्म अदर प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव में भी, इसके अलावा भी फर्म के कई ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं, लाइक ऑब्टेनिंग मार्केट शेयर, अगर मार्केट शेयर लीडरशिप, अगर कोई कंपनी ये चाहती है कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट शेयर मतलब उसका प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा बिकने वाला हो, ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूमर उसको यूज़ करे, तो उस केस में वो अपने प्राइस को लोअर लेवल पर रखती है। लाइक अ जियो, यू कैन सी दैट जब जियो ने मार्केट में एंटर किया तो उसने अपने प्राइस को सबसे लोअर रखा एज कॉम्पिटिटर टू अदर कम्युनिकेशन नेटवर्क लाइक अ वोडाफोन, आइडिया एंड BSNL। उसने चाहे पब्लिक सेक्टर्स कंपनीज हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज हो कम्युनिकेशन सेक्टर की, उन्होंने सबके प्राइस से सबसे लोअर प्राइस पे उन्होंने अपनी प्राइस को रखा, और उसका इफेक्ट ये देखने को मिला कि आज जियो कंपनीज के पास कम्युनिकेशन सेक्टर का सबसे ज़्यादा मार्केट है, यानी उसका कंज्यूमर सबसे ज़्यादा है। सो इफ एनी कंपनी वॉन्ट टू ऑब्टेन अ मार्केट शेयर लीडरशिप, यानी वो उस सेक्टर का मार्केट शेयर लीडरशिप बनना चाहता है, लीडर बनना चाहता है, तो उसे अपने प्राइस को सबसे लो करना पड़ता है। वेयर एज सर्वाइविंग इन द कॉम्पिटिटिव मार्केट, अगर कोई कंपनी चाहती है कि वो कॉम्पिटिटिव मार्केट में, जहाँ जनरली कैसा इन्वायरमेंट है, दैट परफेक्ट कॉम्पिटिशन मार्केट है, जहाँ देयर इज अ नंबर ऑफ बायर एंड सेलर, तो अगर वहाँ उस तरह के मार्केट में अगर कोई कंपनी या फर्म अपने आप को सर्वाइव करना चाहती है, सर्वाइवल यू नो वेरी वेल कि अपने फिक्स कॉस्ट को बियर करना चाहती है, तो सिचुएशन में कंपनी क्या करती है, अपने प्राइस को भी क्या कर सकती है, लोअर लेवल्स पे रख सकती है। सो इन सर्वाइविंग इन कॉम्पिटिटिव मार्केट बाय सेटिंग प्राइस एट लोअर लेवल इन ऑर्डर टू फेस इंटेंस कॉम्पिटिशन इफिशेंटली। एंड नंबर थर्ड इज फॉर अटेनिंग प्रोडक्ट क्वालिटी लीडरशिप, यहाँ प्रोडक्ट की क्वालिटी पर बात हो रहा है, यानी अगर कोई कंपनी चाहती है कि उसका प्रोडक्ट क्वालिटी पे लीडरशिप रहे, यानी कि मार्केट शेयर पे लीडर ना रहे बट कि उसके प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी रहे, सो हायर प्राइस आर सेट टू कवर हाई क्वालिटी, यानी वो अपने प्रोडक्ट की हायर क्वालिटी के लिए हायर प्राइस को सेट कर सकती है, क्योंकि यू नो वेरी वेल अगर इफ एनी कंपनी वॉन्ट्स टू अटेन अ प्रोडक्ट क्वालिटी लीडरशिप इन दिस सिचुएशन, कंपनी पे द हायर कॉस्ट
एंड एज वेल एज ही पे द कॉस्ट ऑफ रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और उसके लिए वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के भी कॉस्ट पेयर करती है. दैट्स वाई कंपनी अपने प्रोडक्ट के लिए हाई प्राइस कवर अप करा सकती है. सो दे आर बेसिकली, यू नो वेरी वेल, द मार्केटिंग में अगर देखा जाए प्राइस को फोकस करके, तो कंपनी कैन बी सेट प्राइस ऑफ देयर प्रोडक्ट ऑन द बेसिस ऑफ प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव. द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज सेल्स मैक्सिमाइजेशन. इन दिस सिचुएशन कंपनी टेक्स लो प्राइस. इफ कंपनी वॉन्ट्स टू प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, सो इन दिस सिचुएशन कंपनी रिकवर्स द हाई प्राइजेस ऑफ इट देयर प्रोडक्ट्स. इफ कंपनी वॉन्ट्स टू बिकम अ मार्केट लीडर, सो ही विल चार्ज अ लो प्राइस. If company wants to survive in a competitive market, so in this situation company setting price at lower level. And if company wants to attain a product quality leadership, so in this situation company charge high price to set to cover high quality. So you can see that the fifth factor which influence the price of the product. And number six is marketing method use, which is a very important factor which price of a particular product. The price of a product also gets affected by various techniques and method of marketing used to promote the product. If a company is using intensive advertising to promote the sale of the product, it will charge high price. Marketing method means agar company apne product ko sell karne ke liye bahut hi high techniques and methods ko use karti hai. इट मीन्स इंटेंसिव एडवर्टाइजिंग, यानी उसके लिए एडवर्टाइजिंग हाई लेवल पे कराती है, तो उस केस में वो हाई प्राइस चार्ज कर सकती है. आप देखते होंगे जनरली जिस प्रोडक्ट का सबसे ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट, चाहे न्यूज़पेपर में आए चाहे टेलीविज़न में आए, जब आप उसको पब्लिक में जाते हो खरीदने के लिए, तो जनरली यू विल पे हायर प्राइस एंड कंपेयर टू द अदर प्रोडक्ट. अदर मार्केटिंग मेथड विच अफेक्ट द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज अ टाइप ऑफ पैकेजिंग, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सेल्समैन एम्प्लॉयड, कस्टमर सपोर्ट सिस्टम. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. दैट इज कि अगर मार्केटिंग मेथड में देखें तो वी कैन सी दैट कि कंपनी के जो प्राइस हैं वो जनरली उसकी पैकेजिंग पे, अगर कोई प्रोडक्ट की पैकेजिंग बहुत इफेक्टिव है, बहुत कॉस्टली है, तो वहाँ उस प्रोडक्ट की प्राइस हाई होती है. डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अगर काफ़ी बड़ा होता है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मीन्स कंपनी कंज्यूमर के पास प्रोडक्ट कई लेयर में वापस आता है, कई लेयर से उनके पास आता है. लाइक पहले मैन्युफैक्चरर उसको मैन्युफैक्चर करता है, देयर आफ्टर प्रोडक्ट जाता है होलसेलर के पास, होलसेलर से रिटेलर के पास, रिटेलर्स के बाद एजेंट्स के पास, फिर एजेंट्स के बाद वो कहाँ जाता है, किसके पास जाता है, कंज्यूमर के पास. तो इन दिस सिचुएशन जब डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम प्रोडक्ट का काफ़ी लंबा होता है, काफ़ी बड़ा होता है, सो इन सिचुएशन में प्राइस ज़्यादा चार्ज किया जाता है. एज वेल एज सेल्समैन एम्प्लॉयड, अगर कंपनी किसी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए सेल्समैन ज़्यादा से ज़्यादा अपॉइंट करती है, तो सिचुएशन में वो प्राइस ज़्यादा चार्ज कर सकती है. एंड कस्टमर सपोर्ट सर्विस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर विच इन्फ्लुएंस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट. इफ कंपनी प्रोवाइड अ ग्रेट कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज, यानी कंपनी सेल आफ्टर सर्विस आफ्टर सेल के सिचुएशन में अपने कंज्यूमर को अच्छा कस्टमर सपोर्ट सर्विस देती है, तो सिचुएशन में भी अपने प्रोडक्ट के लिए हाई प्राइस चार्ज कर सकती है. बिकॉज यू नो वेरी वेल कि सेल सर्विस सेल हो जाने के बाद जो कंपनी आपको सर्विस देती है वो जनरली फ्री ऑफ कॉस्ट होती है फॉर द पीरियड ऑफ वन ईयर, तो उसके लिए कंपनी को आपके प्रोडक्ट में से ही प्राइस चार्ज करना पड़ता है. सो यू कैन सी दैट कि वी टेक द सिक्स वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर विच इन्फ्लुएंस द प्राइस, एंड वी कंप्लीटेड द सेकेंड कॉम्पोनेंट ऑफ प्राइस कॉम्पोनेंट ऑफ मार्केटिंग मिक्स, दैट इज अ प्राइस मिक्स. इन दिस टॉपिक फर्स्टली वी डिस्कस वॉट इज प्राइसिंग, वॉट इज प्राइस मिक्स, वॉट आर द कॉम्पोनेंट्स विच इन्फ्लुएंस द प्राइस मिक्स, एज वेल एज वी डिस्कस द फैक्टर अफेक्टिंग विच इन्फ्लुएंस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट. सो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं वन बाई वन. द फर्स्ट फैक्टर विच इन्फ्लुएंस द प्राइस ऑफ अ प्रोडक्ट, दैट इज अ प्रोडक्ट कॉस्ट. सेकेंड वन इज अ यूटिलिटी एंड डिमांड. थर्ड वन इज द एक्सटेंट ऑफ कॉम्पिटिशन इन द मार्केट. फोर्थ वन इज अ गवर्नमेंट एंड लीगल रेगुलेशन. फिफ्थ वन इज अ प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव. सिक्स्थ वन इज अ मार्केटिंग मैथड यूज. सो यू कैन सी दैट इफ अ कंपनी यूज इंटेंसिव एडवर्टाइजिंग, so it will charge high price. If company use a high package, very attractive packaging, so he will also charge the high price. If a company's distribution system is very long, so it will charge high price. If a salesman employed for the sale of any product, the company will charge the high price. If customer
provide a great customer support service, then in such situation company will charge high price. So now we will move to the third component of marketing mix, that is a place mix, which is also known as the physical distribution. So without creating any kind of delay, let's we move to the third element of marketing mix, that is a place mix. And place mix is also known as the physical distribution. The third element, that is a physical distribution, you can see on your screen, that is a physical distribution is concerned with the making the goods and service available at right place so that people can purchase the same. So you can see that a place mix concerned with making the goods and service available at a right place so that people can purchase the same. Yani ki the third component hai product ka, मार्केटिंग का, जो सबसे पहला था प्रोडक्ट पे हम फोकस करते हैं, प्रोडक्ट की क्वालिटी पे, ब्रांडिंग पे, पैकेजिंग एंड लेबलिंग पे. उसके बाद हम लोग फोकस करते हैं ऑन द प्राइस पे, व्हाट आर द ऑप्टिमम प्राइस, एफोर्डेबल प्राइस फॉर द कस्टमर. एंड देयर आफ्टर मार्केटर फोकस ऑन द डिलीवरी ऑफ द प्रोडक्ट, दैट इज कि कोई भी प्रोडक्ट हो या कोई भी गुड्स हो या सर्विस हो, वो कंज्यूमर को ईजिली राइट प्लेस पे मिल जाए ताकि परचेजर को उस प्रोडक्ट को खरीदने में कोई दिक्कत ना आए. एंड दीज आर द टू इंपॉर्टेंट डिसीजन रिलेटेड टू द प्राइस मिक्स, प्लेस मिक्स, दैट इज अ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन. अगर हम फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें या प्लेस मिक्स की बात करें, तो बेसिकली दो डिसीजन ऐसे हैं जो कि हम इसमें कंसिडर करते हैं. द फर्स्ट वन इज अ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, सेकेंड इज अ फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड्स. ओके, सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द प्लेस मिक्स, सो प्लेस मिक्स में क्या होता है, हम ये डिसाइड करते हैं, ये एक इफेक्टिव सिस्टम डिसाइड करते हैं जिसके थ्रू हम प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को राइट प्लेस पे अवेलेबल करा सकें ताकि कस्टमर इजीली उस गुड्स को परचेस कर सके. इसमें हम दो चीज़ें इंक्लूड करते हैं, द फर्स्ट वन इज अ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड सेकेंड वन इज अ फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड्स. सो वन बाई वन वी विल डिस्कस द फर्स्ट कॉम्पोनेंट ऑफ प्लेस मिक्स एंड देयर आफ्टर वी डिस्कस द सेकेंड कॉम्पोनेंट ऑफ प्लेस मिक्स. द फर्स्ट component of place mix, that is a channel of distribution. The channel of distribution are set of individual and firm take titles or assist in transferring title of particular goods and services as they move from producer to consumer. Yani channel of distribution ek aisa set hai individuals ka ya firm ka जो क्या करता है, किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज की टाइटल को ट्रांसफर करता है, कहां से कहां तक, फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर. यानी बेसिकली इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, तो वी कैन फाइंड दैट कि चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली ये फाइंड आउट करते हैं, यह पता करने की कोशिश करते हैं कि किसी भी गुड्स की ईजिली टाइटल ट्रांसफर हो सके प्रोड्यूसर से कंज्यूमर से. अगर हम बेसिकली एक छोटा सा एग्जांपल लें, तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में बेसिकली होता क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैन्युफैक्चर, हु मैन्युफैक्चर द गुड्स, ओके, एंड उस एक्चुअल टाइटल उसी की होती है. एंड देयर आफ्टर वो क्या करता है, उस गुड्स को किसको देता है, उस प्रोडक्ट को देता है होलसेलर को. अब किसके पास टाइटल आ जाती है, होलसेलर के पास. होलसेलर उसकी प्राइस किसको पे कर देता है, मैन्युफैक्चरर को. देयर आफ्टर मैन्युफैक्चरर से किसके पास जाता है, एजेंट्स के पास. एजेंट्स के पास अब टाइटल जाती है, वो पैसा दे देता है होलसेलर को. एजेंट्स क्या करता है, फिर आफ्टर छोटे छोटे रिटेलर्स को गुड्स प्रोवाइड करता है, प्रोडक्ट प्रोवाइड करता है, और अब टाइटल किसकी हो जाती है, रिटेलर की. एंड नाउ रिटेलर क्या करता है, एट द एंड उस गुड्स को सेल करता है टू द कंज्यूमर, और फाइनली वो टाइटल, जो गुड्स की टाइटल है या सर्विस की टाइटल है, वो किसके पास पहुंच जाती है, कंज्यूमर के पास, और कंज्यूमर उसके लिए होलसेल रिटेलर्स को पे कर देता है. अब रही बात जो उसमें पूरे कॉम्पोनेंट्स हैं, लाइक मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर, एजेंट्स, उनका क्या रोल है, तो उनका रोल यही है कि दे विल अर्न प्रॉफिट, क्योंकि होलसेलर मैन्युफैक्चरर को मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट प्रोवाइड करता है, फिर होलसेलर उसमें अपना थोड़ा सा प्रॉफिट ऐड करके एजेंट्स को देता है, एजेंट्स फिर अपनी प्रॉफिट ऐड करके रिटेलर को देता है, रिटेलर दे आफ्टर अपनी प्रॉफिट ऐड करके किसको देता है, कंज्यूमर को देता है. सो यू कैन सी दैट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज सेट ऑफ द इंडिविजुअल एंड फॉर्म. इंडिविजुअल एंड फॉर्म का एक सेट होता है जो टाइटल को टेक करते हैं और फिर उस टाइटल को ट्रांसफर करते हैं, कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम मैन्युफैक्चरर्स टू कंज्यूमर, फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कस्टमर.
It refers to a team of merchant agents and business institution that combine physical movement and title movement of the product. यानी ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जनरली कॉम्बिनेशन होता है फिजिकल मूवमेंट एंड टाइटल मूवमेंट ऑफ द प्रोडक्ट. यानी कि इसमें हम प्रोडक्ट को न सिर्फ फिजिकली मूवमेंट कराते हैं बट कि टाइटली मूवमेंट भी कराते हैं. यू कैन सी डैट कि होलसेलर के पास पहले टाइटल था, फिर देयर आफ्टर टाइटल एजेंट्स के पास गया, फिर उसके पास किसके पास गया, रिटेलर्स के पास गया, रिटेलर ने कंज्यूमर को दे दिया. उसी तरह से फिजिकल मूवमेंट भी होता है प्रोडक्ट का. अगर हम टाइटल दे रहे हैं तो साथ साथ प्रोडक्ट भी तो देंगे. सपोज यू आर अ होल सेलर, तो अगर आप मैन्युफैक्चर से कोई गुड्स लोगे, सपोज अगर आपने मैन्युफैक्चर से लैपटॉप लिया, जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं लार्ज नंबर ऑफ, आपने 50 लैपटॉप्स उससे परचेस कर लिए, तो अब सिर्फ लैपटॉप की ओनरशिप या टाइटल आपके पास नहीं आई बल्कि उसका फिजिकल मूवमेंट भी हुआ. यानी लैपटॉप अब आपके पास आ गया. अब 50 में से आप कुछ लैपटॉप्स एजेंट वन को दिया, कुछ लैपटॉप्स एजेंट टू को दिया, तो वहाँ देखो लैपटॉप भी आप दोगे एज वेल उसकी ओनरशिप भी आप उसको प्रोवाइड करोगे. सो दिस इज अ प्लेस मिक्स. यू कैन सी दैट व्हाट इज प्लेस मिक्स. सो प्लेस मिक्स आर इंक्लूडेड अ टू इंपॉर्टेंट डिसीजन, दैट इज फर्स्ट वन इज अ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड नंबर सेंटर इज अ फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड्स. सो व्हाट आर द फंक्शन ऑफ द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. सो यू कैन सी दैट द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आर सेट ऑफ द इंडिविजुअल एंड फर्म दैट टेक टाइटल एंड ट्रांसफरिंग टाइटल ऑफ पर्टिकुलर गुड्स एंड सर्विसेज एज दे मूव फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर. एंड इट इंक्लूड्स मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर, एजेंट्स, मर्चेंट्स, बिजनेस इंस्टीट्यूशन एंड वेरी अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इज चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कंबाइन फिजिकल मूवमेंट एंड टाइटल मूवमेंट ऑफ द प्रोडक्ट. यानी कि चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन से न सिर्फ हम प्रोडक्ट का फिजिकल मूवमेंट कराते हैं एज वेल एज उसका टाइटल मूवमेंट भी कराते हैं. सो नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज अ फंक्शन ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. सो इन शॉर्ट वी कैन स्टडी इट. चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज स्मूथ इन द फ्लो ऑफ गुड्स बाई क्रिएटिंग पोजिशन, प्लेस एंड टाइम यूटिलिटीज. जनरली अगर हम देखें तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू हम पोजिशन, प्लेस एंड टाइम तीनों को यूटिलाइज करते हैं. हाउ? पोजिशन, द फर्स्ट वन इज कि गुड्स की पोजिशन वन पर्सन टू अनदर पर्सन होती है. प्रोडक्ट की जो प्लेस है वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे चेंज होती है. एंड टाइम भी सेफ बचता है. कैसे? कि अगर हम डायरेक्ट मैन्युफैक्चर से गुड्स प्रोड्यूस लेंगे तो यू कैन सी डैट गुड्स प्रोड्यूस कहाँ हो रहा है, गुजरात में, और हम हैं कहाँ, वाराणसी में. तो हाउ कैन वी ऑप्टेन सच प्रोडक्ट फ्रॉम द गुजरात. गुजरात जाएं या गुजरात में मेल करें, गुजरात में कॉल करें, फिर वहाँ से गुड्स आएगा, तो टाइम काफ़ी लगेगा. सो यू कैन सी दैट विद द हेल्प ऑफ इफेक्टिव चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन वी ईजली स्मूथली द फ्लो ऑफ गुड्स बाई क्रिएटिंग पोजिशन. यानी गुड्स का पोजिशन भी चेंज होता है, उसकी प्लेस भी चेंज होती है और टाइम भी सेफ होता है. सम इम्पॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म बाई देयर जस्ट वन इज अ शॉर्टिंग. इट रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ शॉर्टिंग द प्रोडक्ट इन टू होमोजीनियस प्रोडक्ट ऑन द बेस ऑफ साइज, क्वालिटी, फीचर एंड प्राइस. चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन से पहला फंक्शन ये होता है कि हम प्रोडक्ट की शॉर्टिंग कर देते हैं. शॉर्टिंग मतलब जो प्रोडक्ट होमोजीनियस होते हैं यानी सिमिलर नेचर ऑफ द गुड्स होते हैं उनको होमोजीनियस ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं. यानी जो प्रोडक्ट्स हैं उनको होमोजीनियस ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं, जैसे उनकी साइज के अकॉर्डिंग, छोटा पैकेट अलग, बड़ा पैकेट अलग एंड मीडियम पैकेट अलग, साइज, क्वालिटी के अकॉर्डिंग, ये गुड क्वालिटी, मीडियम क्वालिटी एंड लो क्वालिटी, फीचर के अकॉर्डिंग. एंड यू कैन नोट, यू नो डैट वेरी वेल कि प्रोडक्ट में डिफरेंट फीचर्स होते हैं तो उन फीचर्स के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट को हम शॉर्ट कर देते हैं. प्राइस के अकॉर्डिंग, दैट इज अ हाई प्राइस, मीडियम प्राइस एंड लो प्राइस. नंबर सेकेंड इज एक्यूमुलेशन विद द हेल्प ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. इट रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ एक्यूमुलेशन ऑफ गुड इनटू द लार्जर होमोजीनियस स्टॉक. जनरली हम लोग क्या करते हैं, जो भी चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं वो गुड्स के लार्जर होमोजीनियस स्टॉक बनाते हैं. दिस विल हेल्प टू मेंटेन अ कॉन्टिन्यूस फ्लो ऑफ सप्लाई. कि जनरली अगर किसी प्रोडक्ट की लार्ज डिमांड आ जाता है, बड़ी बड़ी डिमांड आ जाए, तो हम विद द हेल्प ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन उस डिमांड को सेटिस्फाई कर सकते हैं. क्योंकि हम बड़े बड़े होमोजीनियस स्टॉक्स क्रिएट करते हैं, होमोजी मतलब सिमिलर ग्रुप के स्टॉक पे, और एक्यूमुलेशन बनाए रखते हैं. एक्यूमुलेशन मतलब फ्लो ऑफ द गुड्स बनाए रखते हैं कि जितनी सब डिमांड आती है उसके अकॉर्डिंग हम गुड्स की सप्लाई भी बनाए रखते हैं. द थर्ड वन इज अ एलोकेशन. इट इन्वॉल्व्स ब्रेकिंग होमोजीनियस स्टॉक्स इनटू स्मॉलर मार्केटेबल लॉट्स. दिस विल हेल्प इन मेकिंग सेल्स इजली अकॉर्डिंग टू द डिफरेंट रिक्वायरमेंट ऑफ डिफरेंट बायर. एलोकेट भी करते रहते हैं, शॉर्ट करते हैं,
एक्युमुलेट करते हैं, एलोकेट, एलोकेट मतलब बंटवारा करते हैं कि कहाँ हमें बड़ा लॉट देना है, कहाँ हम छोटे लॉट्स देने हैं। सो उसके अकॉर्डिंग हम, अकॉर्डिंग टू द बायर, डिफरेंट रिक्वायर्ड्स के अकॉर्डिंग हम गुड्स को एलोकेट भी करते हैं। यानी बेसिकली अगर हम बात करें कि सपोज होलसेलर का काम क्या है, शॉर्टिंग करना, प्रोडक्ट को शॉर्ट बना देना। ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को। जनरली शॉर्टिंग विल बी परफॉर्म बाई द होलसेलर। होलसेलर क्या करता है, होमोजीनियस ग्रुप्स क्रिएट करता है, प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरर से परचेस करता है, उनकी साइज़ क्वालिटी एंड फीचर एंड प्राइस के अकॉर्डिंग गुड्स को शॉर्ट कर देता है। एक्युमुलेशन एजेंट्स का काम क्या होता है कि डिफरेंट एरियाज में गुड्स की सप्लाई को मेंटेन रखना, क्योंकि यू नो वेरी वेल एजेंट्स को डिफरेंट डिफरेंट एरिया में रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली होती है कि आपको इस एरिया में ये गुड्स को सप्लाई करना है। तो एक्युमुलेशन बना रहता है विद द हेल्प ऑफ एजेंट। एलोकेशन क्या होता है कि विद द हेल्प ऑफ एजेंट्स रिटेलर से कॉन्टैक्ट करके ये पता करने की कोशिश करता है कि उसके एरिया में बायर्स की सिचुएशंस क्या है। सो उस अकॉर्डिंग वो मार्केटिंग लॉट्स भी प्रोवाइड करता है। जहाँ किसी गुड्स की पर्टिकुलर की डिमांड ज़्यादा होती है तो वहाँ वो ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज एलोकेट करता है, वहाँ ज़्यादा स्टॉक्स देता है, और जहाँ डिमांड कम होती है वहाँ कम देता है। सो यू कैन सी दैट विद द हेल्प ऑफ चैनल डिस्ट्रीब्यूशन वी कैन ईजली शॉर्टिंग, एक्यूमुलेटिंग एंड एलोकेशन ऑफ द प्रोडक्ट एंड सर्विसेज बाई विच वी क्रिएट अ स्मूथ फ्लो ऑफ गुड्स बाई क्रिएटिंग प्रेजेंस, प्लेस एंड टाइम यूटिलिटी। सो टुडे वी डिस्कस्ड द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। द फर्स्टली वी डिस्कस द फैक्टर अफेक्टिंग द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट, एंड देयर आफ्टर वी डिस्कस द थर्ड कॉम्पोनेंट, द थर्ड एलिमेंट ऑफ मार्केटिंग मिक्स, दैट इज अ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन और प्लेस मिक्स। इन दिस सिचुएशन वी कैन टेक द टू इंपॉर्टेंट डिसीजन आर कवर्ड इन टू इट, दैट इज अ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड्स। एंड इन दिस टॉपिक फर्स्टली वी डिस्कस वॉट इज चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आर सेट ऑफ इंडिविजुअल एंड फर्म्स दैट टेक टाइटल एंड असिस्टेंट ट्रांसफरिंग टाइटल ऑफ अ पर्टिकुलर गुड्स एंड सर्विसेज, दे मूव फ्रॉम प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर। एज वेल एज वी डिस्कस द फंक्शन ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। द होल फंक्शन ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कैटेगराइज इनटू थ्री कैटेगरीज, दैट इज शॉर्टिंग, एक्युमुलेशन एंड एलोकेशन। शॉर्टिंग मीन्स प्रोडक्ट इनटू द होमोजीनियस ग्रुप। एक्युमुलेशन मीन्स एक्युमुलेशन ऑफ गुड्स इनटू लार्ज एंड होमोजीनियस स्टॉक। एंड एलोकेशन मीन्स ब्रेकिंग होमोजीनियस स्टॉक इनटू स्मॉलर, यानी बड़े बड़े जो स्टॉक्स क्रिएट होते हैं उनको छोटे छोटे टुकड़ों में बांटना मार्केटिंग लॉट्स में, और जिस एरिया में जितनी डिमांड्स हैं उस अकॉर्डिंग, डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग में, डिफरेंट बायर्स के जो डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स हैं उसके अकॉर्डिंग उसकी सप्लाई बनाना, उसको एलोकेट करना।